प्रसिद्ध रथ यात्रा पई केन्दुझर रे आगे चली रथ निर्माण काम। केन्दुझर रथर रही नियारा परंपरा। जिल्लार देवता हेले श्री श्री बलदेव जीव हेले रथर ना नंदीघोष रखा जुलाई 16 आषाढ़ शुक्ल द्वितीया तिथि सहरर पुराणा बजार रे गड़िब विश्वर सर्वबृहत कहुवा केन्दुझर रथ। जुलाई 16 रे विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा श्रीक्षेत्र सांगकु विश्वर कोण अनुकोण रे अनुष्ठित हेब महाप्रभुंक महालीला। एथिपई केन्दुझर रे जोरसोरे आगे चली रथ निर्माण कार्य। रथर स्वतंत्रता है यार उच्चता 72 फुट और ओसार 45 फुट। यह 16 चका विशिष्ट। रथटी शालमूली और धला नामक काठरे निर्मित। यह रथ केबे खोला जाए नहीं। वर्ष सारा श्री श्री बलदेव जीव मंदिर आगरे सेमिति छिड़ा होई रही थाए। रथर कोनोसी काठ नष्ट हो गले ताहा केवल मरामती होई थाए। 4 वर्ष तले लागिथिबा रथर अख ए वर्ष संपूर्ण रूपे बदला जाउछि। ए वर्ष तेलकोई एवं बड़बिल जंगल आसीथिबा काठ द्वारा 45 जन कारीगर रथ निर्माण कार्य लागि पड़िछन्ति। भूया मानक द्वारा प्रस्तुत सियाली लता दौड़ी द्वारा एही रथ टणा जाए। काठ नष्ट हो संपूर्ण काठ सब खोला सब नुआ तैयारी होची। रथ काम ठीक चलती किसी असुविधा नहीं। काठ भी बाहर आसला चिड़े आई सब तैयारी होची। तो विश्व प्रसिद्ध रथ उच्चता ये सब अख चक आरांड फरांड तैयारी होची। बना सरला रथ उठब। आगु तो संपूर्ण खोला हो कि रिपेयर होता किंतु ए वर्ष आम संपूर्ण भाव में खोला है। बलदेव जीव विराट नंदीघोष कारीगर 45 जन कारीगर लगी। अतीत केन्दुझर एक गड़जात राज्य थिला। 1661 ख्रीष्टाब्द एठारे मंदिर निर्मित होई विग्रह प्रतिष्ठा हेबा परे 1671 रथयात्रार शुभारंभ होइथिला। सेबेठारू केन्दुझर रथयात्रार एक स्वतंत्र वैशिष्ट्य रही। केन्दुझर राज्यर श्री श्री बलदेव जीव राष्ट्र देवता भाव में आराधित और मंदिरर नाम श्री श्री बलदेव जीव मंदिर आ रथर ना नंदीघोष रथ। पवित्र रथयात्रा दिन बड़ ठाकुर श्री श्री बलदेव जीव सान भाई जगन्नाथ और भौणी सुभद्रा को सांगरे नहीं विशाल रथरे रथारूढ़ होई गुंडीचा मंदिर को यात्रा करिवे। केन्दुझर रथ को विश्वर सर्वबृहत रथ कहुए। एथर रथरे अनेक गुड़िए अख और चक नूतन भाव निर्माण करा जायछि। रथयात्रार यथेष्ट पूर्वरु रथ निर्माण कार्य सरीजिबो बोली उपजिल्लापाल कहिसेंति। प्रभु श्री बलदेव जी जो गिनीज बुक रे वर्ल्ड रिकॉर्ड अछि हमर सबुदु विराट बड़ रथ से रथर प्रिपरेशन हमर अक्षय तृतीया रु स्टार्ट हेछि। जो सारे काम भी चलछि। हम एक्सपेक्ट करछु पाखापाखि 15 दिन पूर्व हमर रथ काम टोटली संपूर्ण भाव कंप्लीट हो जिवो। जो काठ आम खोलिया पर जानू ये काठ गुड़ी आम खराब होता है से गुड़ी आम प्राय बदल था। से दृष्टि वर्ष अख बरान्द एवं हापड़ा सुनानायिका ये किसी जो भूई घर बीम गुड़िक गुड़ा बदलुँ। आउ किछि दिन पर अनुष्ठित हब विश्वर सर्वबृहत रथर रथयात्रा। ए नहीं केन्दुझर सहर एवं चल चंचल। आथर एक वैशिष्ट्य हूँ ए रथ को आदिम जनजाति जुआंग भूया द्वारा प्रस्तुत होता सियाली लता दौड़ी में टणा जाए। अन्य पाखे प्रशासन पक्षर रथ कार्य नहीं समस्त प्रकार सहयोग जगाई उपजिलापाल प्रकाश कर। केन्दुझर पुराणा बजार रंजन त्रिपाठी, कलिंग टीवी।